आज हो रही है बारिश, बसंत पंचमी के दिन बारिश हो रही है, पतंगे उड़ नहीं रही हैं। और ये देखो हमारा कृष्णा बेचारा परेशान है, पतंग उड़ाने के लिए परेशान है कृष्णा? बारिश हो रही इसलिए नहीं उड़ा पा रहा है। ये युग परेशान है पतंग उड़ाने के लिए, उधर वो लड़के परेशान हैं। मौसम हो रहा है ऐसा।